वो भैया जी का बोट, वो जय श्री भैया श्याम चल। मैं नहीं देखी थे बन मैं यार बन सीधी कर ले। तो गाइस अभी हम चलते हैं भैया जी की तरफ और भैया जी के अंदर आ चुके हैं हम। तो गाइस अभी फोन मैंने पकड़ लिया है, तो अभी हम भैरवनाथ के अंदर आ चुके हैं। वो हुआ गाइस, वो देखो हमारे भद्रा जी का बोर्ड, जय श्री भदेरिया श्याम बबराना। ये है हमारे भद्रा जी। तो गाइस अभी हम आ चुके हैं। ये है पूजा ना वंशु, ये है भद्रा जी का बोर्ड। गाइस ये है भद्रा जी का बोर्ड, आपको स्पेशल दिखा रही हूँ मैं। ये देखिए यहाँ पर लिखा है जय श्री भद्रा श्री श्याम, जय श्री भदेरिया श्याम। गाइस मैंने पढ़कर दिखा दिया तुम्हें। ये तो गाइस ये हमारे भद्रा जी का बोर्ड, जय श्री भदेरिया। अब मैंने